નમસ્કાર દોસ્તો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ ઓશિયન કોચિંગ ક્લાસીસ પર મિત્રો ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની જે ત્રિમાસિક કસોટી તમારી લેવાની છે કુલ ચાલીસ ગુણની ફેબ્રુઆરી બે હજાર છવ્વીસથી શરૂ થઈ રહી છે આ દ્વિતીય સત્રની ત્રિમાસિક કસોટી તો એની જે પ્રશ્ન બેંક છે તેના ઉપરથી આપણે એક સરસ મજાનું મોડલ પ્રશ્નપત્ર તૈયાર કરેલું છે બરાબર જે તમારી આ ત્રિમાસિક કસોટીની તૈયારી માટે તમને ખૂબ જ ઉપયોગી થશે તો જરૂરથી આ જે ત્રિમાસિક કસોટીનું મોડલ પ્રશ્નપત્ર છે તેનો અભ્યાસ કરી લેજો ચાલો દોસ્તો તો શરૂ કરીએ ધોરણ આઠનું હિન્દી વિષયનું ચાલીસ ગુણનું ત્રિમાસિક કસોટીનું મોડલ પ્રશ્નપત્ર प्रश्न नंबर एक यह नगर जैसा लगने वाला एक बड़ा गांव है तो जवाब अवश्य विकल्प सी बचाओ कंडला क्या है तो जवाब अवश्य बंदरगाह मजबूर कौन है तो जवाब अवश्य दीपक अमर सपूत किसका नया निर्माण करेंगे तो जवाब अवश्य देश का कबीर ने साई शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है तो जवाब अवश्य विकल्प ए भगवान त्यारीज कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पहलू सामख्याली को हम कच्छ का खाली जगह कह सकते हैं तो प्रवेश द्वार बीजू गांधी धाम में खाली जगह प्रजा पाकिस्तान से आकर बस गई है तो सिंधी त्रीजू अब भी हरी भरी धरती है ऊपर नील खाली जगह है तो वितान नूतन मंगलमय खाली जगह से गुंजित जग उद्यान करो तो ध्वनियो बिना डुलाए न मिले जो खाली जगह को पौन तो जवाब आंखा त્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર 3 સહી વાક્યંસ ચૂનકર પૂરા વાક્ય વિશે લખીએ જૈના કુલ 5 ગુણ છે પેલું ઉસે પછતાના પડતા હે જો જવાબ આવશે বিনা સોચે કામ કરતા હે વિદ્યા ભી એક ધન હે ક્યોકી તો જવાબ આવશે વહ ઉદ્યમ કરને પરહી પ્રાપ્ત હોતી હે ત્યાર પછી ત્રીજો મંદિર મસ્જિદ ગિરજા ઘર બનાને કા મતલબ હે તો જવાબ આવશે ભગવાન કા બટવારા કરના કચ્છ કો હમ મ્યુઝિયમ કહ સકતે હે ક્યોકી યહા અનેક દર્શનીય સ્થાનો કા વૈવિધ્ય હૈ अपन एक पेरेग्राफ आपेलो है आ पेरेग्राफ पर जवाब नो जवाब तो हिरण नदी की पश्चिम की तरफ सूरज दादा विदा ले रहे हैं संध्या के समय पक्षियों की टोलियां अपने घोंसलों की ओर उड़ रही है का झुंड और गायों का समूह अपने मालिक के घर की ओर लौट रहा है उस समय रिम जीम रिम जीम वर्षा शुरू हुई लोग असह्य गर्मी की पीड़ा से मुक्ति का आनंद ले रहे थे केवल मनुष्य ही नहीं पशु पक्षी और जीव जंतु भी शांति का अनुभव करने लगे त्यार प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए इंसान को बांटने से क्या तात्पर्य है तो इंसान को बांटने से यह तात्पर्य है कि उसे छोटे बड़े ऊंच नीच झातिपाती और गोरे काले आदि समूहों में विभाजित करना बीजू नूतन मंगलमय ध्वनियों से किसे गुंजित करना है तो नूतन मंगलमय ध्वनियों से जगत रूपी उद्यान को गुंजित करना है जग में किसकी हंसी होती है तो जग में उसकी हंसी होती है जो बिना बिचारे बिना विचारे काम करता है और असफल होता है आजकल पत्र किस किस माध्यम से एक दूसरों तक पहुंचा पहुंचते हैं तो आजकल पत्र डाक कुरियर और ईमेल के माध्यम से एक दूसरों तक दूसरों तक पहुंचते हैं पांचवा। कबीर अपने द्वार से किसे भूखा नहीं जाने देना चाहते कबीर किसी साधु या फकीर को अपने द्वार से भूखा नहीं जाने देना चाहते डायरी के रूप में लिखिए जेना कुल पाँच गुण अपने जीवन का कोई सुखद अनुभव सूरत सत्रह नवंबर दो हजार तेरह आज का दिन तो सचमुच अविस्मरणीय रहा दिवाली के मेले में जाने के लिए माँ ने बीस रुपये दिए थे अब इस छोटी सी रकम में क्या मेले का आनंद लिया जा सकता है इसमें पाँच रुपये तो बस के किराए के लिए ही थे मैं मेले में जाने के लिए निकल ही रहा था कि मेरे मामा जी आ गए वे बोले मेला देखे तो मुझे भी बरसों हो गए चलो मैं भी आज मेले का आनंद ले लूँ मैं मामा जी की बाइक पर सवार हुआ और फटफट -फट करती हुई उनकी बाइक सड़क पर हवा से बातें करने लगी मेले में हमने खूब आनंद किया समोसे खाए लस्सी पी गुलाब जामुन का स्वाद लिया फ़ोटो खींचवाए निशानेबाजी में इनाम जीता और चरखी पर बैठे हाथी की सवारी का भी आनंद लिया इतना सब आनंद लेने के बावजूद मेरे बीस रुपये जैसे के तैसे जेब में पड़े रहे मेले में घूमने का वह सुखद अनुभव शायद ही कभी भूल पाऊँ इसका श्रेय मामा जी को है त्यार प्रश्न नंबर सात नीचे दिए गए विशेषणों का वाक्य में प्रयोग कीजिए कुल बेगुण दयावान तो वाक्य वाक्या राजा बहुत दयावान था मूल्यवान तो वाक्यवश्य समय सबसे मूल्यवान वस्तु है प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ बताइए तो आ रीते आशी दुनिया में समानता की भावना फैलने की अभी तो शुरुआत हुई है समानता का भाव पूरी तरह फैलने में अभी देर है इसके लिए अभी बहुत प्रयत्न करने पड़ेंगे बिजली की रोशनी अभी केवल महलों धनी लोगों के घरों में ही है गरीबों के घरों में अब भी दीपक ही जल रहा है गिफ्ट त्यार बचे प्रश्न नंबर नौ दिए गए काव्य को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए जे जेना कुल पांच गुण तो है तो अँ तेई सको कि हिमालय नजाव्य जो सवाल हिमालय हमें क्या संदेश देता है उत्तर हिमालय हमें यह संदेश देता है कि हम अपने निश्चित मार्ग पर डटे रहे यदि हम अपने प्रण और पथ पर टिके रहेंगे तो हमारी सभी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी यहाँ तक कि हम असंभव को भी संभव कर सकेंगे बीजू मुसीबत आने पर हमें क्या करना चाहिए उत्तर मुसीबत आने पर हमें उससे भयभीत नहीं होना चाहिए उससे घबरा कर अपना प्रण और पथ नहीं छोड़ना चाहिए त्रीजू कवि ने हिमालय को सबसे बड़ा क्यों कहा है तो हिमालय ने सभी बाधाओं का डटकर मुकाबला किया वह हर कठिनाई से लड़ा वह कभी अपने पथ से डिगा नहीं इसीलिए कवि ने हिमालय को सबसे बड़ा कहा है इस काव्य का भावार्थ लिखे जीवन में अनेक बाधाएं और कठिनाइयां आती है हमें निडरता से उसका सामना करना चाहिए जो मुसीबतों से बिना घबराए अपने प्रण और पथ पर अटल रहते हैं वे संभव को भी संभव कर दिखाते हैं इस काव्य को योग्य शीर्षक दीजिए तो हिमालय का संदेश त्यार पचीचे प्रश्न नंबर दस निम्नलिखित शब्दों का अर्थ बताकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए उद्यम तो परिश्रम वाक्य उद्यम से ही सफलता मिलती है प्रकृति तो स्वभाव वाक्य वह सरल प्रकृति का व्यक्ति है खैर तो कुशलता वाक्य मैं अपने सब की खैर चाहता हूँ મિત્રો અહીંયા આપણે આ ધોરણ આઠના હિન્દી વિષયની ત્રિમાસિક કસોટી જે છે દ્વિત્ય સત્રની તેનું આ ચાલીસ ગુણનું મોડલ પ્રશ્નપત્ર પૂર્ણ કરીએ છીએ ફરી મળીશું મિત્રો આપણે ધોરણ આઠની એક નવા વિષયની ત્રિમાસિક કસોટીના સોલ્યુશન સાથે મિત્રો આપણે આ ચેનલ ઉપર ધોરણ આઠની જે ત્રિમાસિક કસોટીઓ છે તેના દરેક વિષયના મોડલ પ્રશ્નપત્ર મુકાઈ ચૂક્યા છે જરૂરથી તેનો અભ્યાસ કરી લેજો તમારી આ ત્રિમાસિક કસોટીની પરીક્ષાની તૈયારી માટે તેના અભ્યાસ માટે તેમાં સારામાં સારા ગુણ પ્રાપ્ત કરવા માટે તમને ખૂબ જ ઉપયોગી થશે